यह अजगर सांप एक बड़े नदी से निकल कर आया और लोगों को डराने लगा। लोग डर कर भागने लगे, लेकिन तभी कुछ साहसी लोग मिलकर एक मोटी रस्सी से सांप को बांध लेते हैं। फिर वे लोग सांप को एक बड़े पिंजरे में बंद कर देते हैं। सांप बहुत रोने लगता है क्योंकि उसने पूरे दिन कुछ भी नहीं खाया था। तभी वहाँ एक बड़ा कबूतर आता है। वह सांप को कैद में देखकर बहुत दुखी होता है और जल्दी से पिंजरे को उठाकर बहुत दूर ले जाता है। फिर वह पिंजरा खोलकर सांप को आजाद कर देता है। सांप की तकलीफ देखकर एक लायक तो बनता है।